जी राम राम। थाने बताऊँ मैं एक खांसी का उपाय। मतलब यहाँ का जी हाँ, खांसी आती रही है, बहुत दिनों की खांसी है, जा रही नहीं है। तो बीका उपाय है कि आप शाम का रोटी बनावा ना, बीके बाद में टिब्बो जी तू हो रही है, बिन ऊपर चिटक नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी पर तो चिटक है, पर बी पर चिटक नहीं है। अभी गरम पर ही पानी घेर ले, बीका अंदर अदरक पीस डाल ले और बीका देखो अदरक और थोड़ी हल्दी है, मतलब चिमटी भर हल्दी, भी पानी आधो गिलास पानी डाल ले और पानी डाल वो एकदम ये सीज जावे ना, बढ़िया उकल जावे, फिर मैंने अदरक है पानी जब सीज तक मैंने अदरक है और हल्दी डाल दे, चिमटी चीनी सी चीनी डाल दे फिर डाल, और नींबू से एसिडिटी नहीं बनती है तो नींबू भी डाल लो, वो पीर सो जाओ देख पसीनो आसी। खांसी को नहीं आप पूरी रात, कई लोग खांसी से बहुत पूरी पूरी रात परेशान रहे। जी हाँ भी